हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आज हम लोग देखेंगे सीएनसी एंड ऑटोमेशन से रिलेटेड 100+ एमसीक्यूज जो कि हिंदी वर्जन में होंगे। एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से जितने भी एमसीक्यूज हम लोग कवर कर लेंगे उतना ही बेहतर होगा। आज इस वीडियो को आप ज़रूर से ज़रूर देखें, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद आपको 30 से 40 नंबर आपके जो है क्लियर हो सकते हैं एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। चलिए फिर देखते हैं पहला क्वेश्चन कि टेप रीडर क्या है। तो टेप रीडर है एक यांत्रिक युक्ति, एक इलेक्ट्रॉनिक युक्ति, एक वैद्युत रासायनिक युक्ति या वैद्युत यांत्रिक युक्ति। तो हमारा जो टेप रीडर है इलेक्ट्रोमैकेनिकल डिवाइस यानी कि वैद्युत यांत्रिक युक्ति है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि निम्न में से कौन सा स्वचालन संख्यात्मक नियंत्रण है। ऑप्शन है योजना योग्य स्वचालन, नियत स्वचालन, नम्य स्वचालन, उपरोक्त सभी। तो हमारा आंसर हो जाएगा कि जो है स्वचालन संख्यात्मक नियंत्रण है हमारा योजना योग्य स्वचालन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि फ्लॉपी डिस्क क्या है। तो फ्लॉपी डिस्क है एक चुंबकीय उपकरण, एक इलेक्ट्रॉनिक उपकरण, एक विद्युतीय चुंबकीय उपकरण। तो जो हमारा और डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो हमारा आंसर इसमें से हो जाएगा कि एक मैग्नेटिक इक्विपमेंट यानी कि एक चुंबकीय उपकरण है फ्लॉपी डिस्क। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि पार्ट प्रोग्राम होता है। ऑप्शन ए लेटर टाइप, बी सिंबल टाइप, सी नंबर टाइप, डी ऑल ऑफ द अबव। तो हमारा जो पार्ट प्रोग्राम होता है वो होता है अक्षर प्रारूप, चिन्ह प्रारूप, नंबर प्रारूप होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें कि दिशीय संप्रेषण में इसमें से होता है, तो जो दिशीय संप्रेषण होता है इसमें से क्या होता है, बंद लूप संख्यात्मक नियंत्रण निकाय में, बी खुला लूप संख्यात्मक नियंत्रण निकाय में, सी इन दोनों में, डी इनमें से कोई नहीं। तो जो दिशीय संप्रेषण होता है खुला लूप संख्यात्मक निकाय नियंत्रण जो है निकाय से। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि एक सीडी की क्षमता होती है। तो एक सीडी की क्षमता होती है, आप लोगों को पता होना चाहिए कि एक सीडी की जो क्षमता होती है वो 700 MB होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है कि डीवीडी राइट मैकेनिज्म की स्पीड होती है। जो डीवीडी होती है उसके लिखने की जो मैकेनिज्म की स्पीड होती है वो कितनी होती है। ऑप्शन है 8 मेगाबाइट पर सेकेंड, 10.5 MB पर सेकेंड, 1000 KB पर सेकेंड, 1300 KB पर सेकेंड। तो हमारा जो आंसर हो जाएगा 10.5 MB पर सेकेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें कि बंद लूप संख्यात्मक नियंत्रण निकाय होता है। तो बंद लूप संख्यात्मक नियंत्रण निकाय होता है फीडबैक निकाय। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है निम्न से श्रृंखला संप्रेषण का उदाहरण है। तो जो श्रृंखला संप्रेषण का उदाहरण है RS-232। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि डीवीडी का ग्रेन में वजन कितना होता है। तो जो डीवीडी होती है उसका ग्रेन में वजन होता है 246। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डीपीयू का मुख्य कार्य क्या है। तो डीपीयू का हमारा जो मुख्य कार्य है पार्ट प्रोग्राम को इनकोड करना। जो हमारा डीपीयू होता है वो पार्ट प्रोग्राम को इनकोड करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि टैकोमीटर का कार्य क्या है। तो जो टैकोमीटर का कार्य है हमारा वो होता है ए व बी यानी कि गति को मापना और वेग को मापना। जो टैकोमीटर होता है हमारा मोशन को भी मापता है और वेलोसिटी को भी जो है नापता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डीवीडी का वजन होता है। तो डीवीडी का वजन होता है हमारा 16 ग्राम। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा सिंगल स्लाइड डबल लेटर डीवीडी की क्षमता होती है। तो सिंगल स्लाइड डबल लेटर डीवीडी की क्षमता जो हमारी होती है वो होती है 8.5 GB। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि स्थानांतरण मशीन को कहा जाता है पदार्थ प्रक्रम मशीन, पदार्थ हस्तांतरण मशीन, पदार्थ प्रक्रम एवं हस्तांतरण मशीन, ऑटोमोबाइल। तो हमारा जो इसका आंसर हो जाएगा कि पदार्थ प्रक्रम एवं हस्तांतरण मशीन यानी कि मटेरियल प्रोसेसिंग एंड हैंडलिंग मशीन। एनसी मशीन औजार काम करते हैं। जो है एनसी मशीन के जो औजार हैं वो काम करते हैं। वो कौन सा काम करते हैं, फिक्सचर कार्य को जो है कम करते हैं। इसका आंसर हो जाएगा फिक्सचर कार्य को कम करते हैं। ठीक है, फिक्सचर कार्य को और अनुरक्षण लागत जो है हमारी उसको कम करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि जो है कैड कार्य के अंतर्गत आर्क कहा जाता है। जो कैड कार्य होता है उसके अंतर्गत जो है आर्क जो हमारा वक्र होता है उसको हम कहते हैं दो सिरा बिंदु एवं केंद्र को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा मशीन सेंटर है, मशीनन केंद्र है। तो मशीनन केंद्र है हमारा कौन सा, जो है इसका ऑप्शन हो जाएगा हमारा स्वचालित मशीन औजार का एक समूह। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि एक एनसी मशीन संक्रिया में एक औजार केंद्र 5,2 के सापेक्ष वृत्ताकार पथ पर बिंदु 5,4 से बिंदु 7,2 तक गति करता है। संक्रिया आरंभ होने से पूर्व औजार बिंदु 5,4 पर स्थित है। इस संक्रिया के लिए जी एवं एन कोड को इस प्रकार होंगे। तो जी देखो, सबसे पहले एन कोड आएगा, फिर जी कोड आएगा, फिर एक्स कोड आएगा, फिर वाई कोड आएगा, फिर हमारा जो है जे कोड आएगा। ये लाइन से सीरियल बाय सीरियल एक प्रोग्राम जो है चलता है। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा कि N010 Z02 X 7.0 Y 2.0 50 I5 × 0 J 2.0। ये हमारा जो है एक तरीके का पार्ट प्रोग्रामिंग का है। तो जो है हम लोग पार्ट प्रोग्राम
करते समय ये सारे कोड को जो है करते हैं, पहले इसको जो है निर्देश देते हैं, उसी अकॉर्डिंग जो है हमारा उपकरण जो है प्रोडक्शन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, किसी प्रोग्राम में सब रूटीन्स का मुख्य लाभ है। जो सब रूटीन है उसका मुख्य लाभ क्या है हमारा, कि ये प्रोग्राम के निष्पादन समय को घटाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, फिर चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि जो है बेस जो है मतलब हमारा जो बेस 3+ फाइल से किस रिकॉर्ड को लीड करने के लिए हम कमांड का प्रयोग करते हैं। डी बेस 3+ फाइल को लीड करने के लिए जो है किस कमांड का प्रयोग किया जाता है, तो इसमें डिलीट फॉलोड बाय बैक, ये इस कमांड का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न तथ्यों पर ध्यान दीजिए। सी जावा की भांति एक उद्देश्य पूरक प्रोग्राम है। सी की भांति प्रोग्रामिंग संकल्पनाओं का एक सेट का प्रयोग किया जाता है। उपरोक्त के आधार पर निम्न में सही है, तो इसमें जो बताना है कि इसके आधार पर कौन सा सही है, तो इसके आधार पर केवल ए सही है। सी जावा की भांति एक उद्देश्य पूरक प्रोग्राम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिजली सप्लाई तथा नियंत्रण यूनिट के अतिरिक्त रोबोट का तीसरा मुख्य घटक है। मतलब कि बिजली सप्लाई तथा कंट्रोल यूनिट के अतिरिक्त रोबोट का जो तीसरा मुख्य घटक है वो है हमारा मैकेनिकल यूनिट आर्म। मैकेनिकल यूनिट आर्म जो है हमारा तीसरा मुख्य घटक है। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सेकंड चैप्टर से, संरचना एवं टूल से। नेक्स्ट क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन हमारा इसमें का कि एमआरओ मशीन में इस पदार्थ का प्रयोग किया जाता है। जो एमआरओ हमारी मशीन होती है इसमें किस पदार्थ का हम प्रयोग करते हैं, तो इसमें हम प्रयोग करते हैं HSS यानी कि हाई स्पीड स्टील। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि जो है मिलिंग कटर के निर्माण में इस धातु का प्रयोग किया जाता है। जो मिलिंग कटर है उसके निर्माण में किस धातु का प्रयोग करते हैं, तो उसका करते हैं HSS कोबाल्ट, हाई स्पीड स्टील कोबाल्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि अंताकोण तथा पार्श्वकर्तन के मध्य भाग को हम क्या कहते हैं, जो है हम नोस कहते हैं। नोस कहते हैं, ये हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा, नोस। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो है सीमेंटेड कार्बाइड प्रकृति में इस अवस्था में प्राप्त होता है। तो जो है इसका जो है आंसर हो सकता है सीमेंटेड कार्बाइड प्रकृति में इस अवस्था में प्राप्त होता है। तो जो है अवस्था में प्राप्त होता है स्थायी अवस्था, यानी कि स्थायी अवस्था में ये प्राप्त होता है। चलिए, अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करना मत भूलना। अगर इस वीडियो की PDF चाहिए होगी तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें, ठीक है। तो वहाँ से आपको PDF प्रोवाइड हो जाएगी। अगर कोई भी आंसर गलत होता है तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, बिना किसी हिचकिचाहट के साथ हम लोग उस पर जो है ध्यान देंगे अपनी गलतियों पर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं कि एकल बिंदु कर्तन औजार में लिप कोण का मान कितना होता है। तो लिप कोण का मान होता है 60 से 90 डिग्री के मध्य होता है। हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब अवनमन कोण को औजार की शेंग के लंबवत मापा जाता है तो उसको कहते हैं पार्श्व अवनमन कोण कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारी मशीनन संक्रियाओं के अंतर्गत ऊष्मा को तेजी से बाहर निकालने हेतु भारी मशीनन संक्रियाओं के अंतर्गत जो हमारी ऊष्मा होती है उसको तेज़ी से बाहर निकालने के लिए जो है क्लोरीन को मिलाया जाता है, सल्फर को मिलाया जाता है, फास्फोरस को मिलाया जाता है। इसका आंसर है कि तीनों को मिलाया जाता है। तो आंसर सही है कि तीनों को मिलाया जाता है। CNC मशीन के बेड हैं, मतलब कि CNC मशीन में कितने बेड हो सकते हैं, तो CNC मशीन में कितने बेड हैं, जो मार्ग हैं, तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा कि 5 गाइड मार्क हैं। CNC मशीन में 5 गाइड मार्क हैं, ठीक है, गाइड वे जिसको बोलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि एकल बिंदु औजार की क्षैतिज स्थिति में उसके सामने के अथवा दोनों ओर के पृष्ठों के मध्य कोण को कहा जाता है। तो उसके मध्य के कोण को कहा जाता है कि क्लियरेंस एंगल कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि CNC मशीन में प्रयोग किया जाने वाला ऑटोमेटिक पैलेट चेंज ओवर है। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा कि वर्क होल्डिंग डिवाइस है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, एक कार्यग्राही युक्ति है। CNC मशीन में जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि CNC मशीन में तो इसमें आंसर है हमारा जो है ड्रम टाइप ऑटोमेटिक औजार परिवर्तक का प्रयोग किया जाता है, चेन टाइप ऑटोमेटिक औजार परिवर्तक का प्रयोग किया जाता है। इसका आंसर हो जाएगा D, जो है दोनों का प्रयोग किया जाता है, A और B। नेक्स्ट क्वेश्चन, CNC मशीन में पुनः प्रवाह बॉल स्क्रू का प्रयोग किया जाता है। जो CNC मशीन है उसमें जो है पुनः प्रवाह बॉल स्क्रू का जो है प्रयोग किया जाता है, उसका प्रयोग किया जाता है किसका, घर्षण में हानि तथा शक्ति पारेषण में हानि को कम करने के लिए। CNC मशीन में चिप्स या धातु परत को हटाने के लिए CNC मशीन में जो चिप्स या धातु हैं उसको हटाने के लिए किस चीज़ का प्रयोग करते हैं, कटाई तरल का प्रयोग किया जाता है। कटिंग फ्लूइड आपने नाम पढ़ा होगा इसका, कटिंग फ्लूइड जो होता है उसका प्रयोग करते हैं, चिप्स वगैरह जो गिरती है उसको जो है हटाने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो है CNC मशीन में क्वालिफाइड टूल स्थित होता है। तो जो CNC मशीन में क्वालिफाइड टूल स्थित होता है निर्दिष्ट डेटम के सापेक्ष निकट सीमा में।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि ऑटोमेटिक औजार परिवर्तक के प्रयोग का मुख्य लाभ है। तो जो ऑटोमेटिक औजार है उसके प्रयोग का जो है मुख्य लाभ क्या है कि रख रखाव सरल हो जाता है, प्रक्रम मितव्ययी हो जाता है, मशीन की यथार्थता में वृद्धि हो जाती है। इसका आंसर डी हो जाएगा। ये तीनों चीज़ें होती है ऑटोमेटिक औजार परिवर्तक के प्रयोग से। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें कि सीएनसी मशीन की अक्ष को चलाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। तो सीएनसी मशीन के जो है अक्ष है उसको जो है चलाने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? हमारा आंसर हो जाएगा कि बेल्ट एंड पुली ड्राइव, चेन एंड स्प्रोकेट डिवाइस, रैक एंड पिनियन डिवाइस, उपरोक्त सभी। तो हमारा आंसर डी हो जाएगा कि उपरोक्त सभी का प्रयोग करते हैं सीएनसी मशीन की अक्ष को चलाने के लिए। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम बात करें कि सीएनसी मशीन के बेड पर बने 5 गाइड मार्कों में से, तो हमारा इसका आंसर हो जाएगा 3 मार्क टरेट के आवागमन तथा 2 मार्क टेलस्टॉक के आवागमन हेतु होते हैं। हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, चलते हैं थर्ड लेसन पे, पार्ट प्रोग्रामिंग से जो भी रिलेटेड क्वेश्चन है उसको देखेंगे। पहला क्वेश्चन है कि फ्लॉपी डिस्क है, जो फ्लॉपी डिस्क बनी होती है वो किस चीज़ से बनी होती है? तो फ्लॉपी डिस्क जो बनी होती है चुंबकीय फेरिक ऑक्साइड से बनी होती है। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि जो है G85 दर्शाता है, जो G85 होता है वो क्या दर्शाता है? तो बोर इन को या बोर आउट को, जो हमारा G85 होता है वो दर्शाता है बोर इन एंड बोर आउट को। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें कि पंच टेप होता है, तो पंच टेप होता है प्लास्टिक कोटेड, मिलर एल्यूमिनियम कोटेड एंड माइलर प्लास्टिक कोटेड, ऑल ऑफ द अबव। जो हमारा पंच टेप होता है, तो हमारा जो पंच टेप होता है प्लास्टिक कोटेड, माइलर एल्यूमिनियम कोटेड एंड माइलर प्लास्टिक चढ़ा हुआ होता है। इसका आंसर हो जाएगा डी, उपरोक्त सभी। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें कि पंच कार्ड में होते हैं, तो पंच कार्ड में होते हैं 80 कॉलम तथा 80 पंक्ति तथा 12 कॉलम होते हैं। हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पंच टेप रीडर होता है, तो पंच टेप रीडर होता है ऑप्टिकल टेप रीडर, मैकेनिकल टेप रीडर, प्नेमेटिक टेप रीडर। इसका आंसर हो जाएगा डी, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रोसेसर लगा होता है, ऑप्शन है टेप रीडर, बी मशीन कंट्रोल यूनिट में, रीडर यूनिट में, कोड रीडर में। जो हमारा प्रोसेसर होता है वो लगा होता है कहाँ पे? वो लगा होता है हमारा मशीन कंट्रोल यूनिट में। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें कि जो है हमारा पार्ट प्रोग्रामिंग के अंतर्गत निर्देशांक यूनिट में जेड अक्ष होती है, तो निर्देशांक के यूनिट में जो जेड अक्ष होती है वो होती है मेन स्पिंडल के लिए। नेक्स्ट है एनसी मशीन में एक्स अक्ष होती है, तो एनसी मशीन में एक्स अक्ष होती है हमारी क्षैतिज तथा कार्यमेज के समांतर। एनसी मशीनों में वाई अक्ष स्थित होती है, तो एनसी मशीनों में जो वाई अक्ष स्थित होती है वो होती है वाई अक्ष के समांतर एंड जेड अक्ष के समांतर। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा ए और सी, यानी कि एक्स अक्ष के समांतर और जेड अक्ष के समांतर। डेटा बफर है, तो डेटा बफर है हमारा, डेटा बफर है एक तरीके का जो है हमारा हो सकता है कि एक अस्थाई मेमोरी। जो डेटा बफर है एक अस्थाई मेमोरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एनसी मशीनों में पल्स की आवृत्ति को बढ़ाने हेतु, जो एनसी मशीन है उसमें पल्स की आवृत्ति को बढ़ाने के लिए जो है एक्चुएटर का प्रयोग किया जाता है, एक्चुएटर का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एनसी प्रक्रम के लिए निम्न से कौन सी प्रक्रिया सही है? सबसे पहले क्या करेंगे? पार्ट प्रोग्रामिंग करेंगे, फिर उसके बाद जो है सबसे पहले प्रोसेस का नियोजन करेंगे, फिर पार्ट प्रोग्रामिंग करेंगे, फिर टेप की तैयारी करेंगे, फिर उत्पादन करेंगे। तो ऑप्शन सी हो जाएगा सही कि एनसी प्रक्रम के लिए ये प्रक्रिया सही है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एनसी मशीनों में एक्स अक्ष की स्थिति होती है, तो एक्स अक्ष की स्थिति होती है क्षैतिज तथा वर्क टेबल के समानांतर। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो है घूर्णी मेज की अक्ष की स्थिति होती है, तो जो घूर्णी मेज होता है उसकी अक्ष की स्थिति होती है तीनों कोऑर्डिनेट प्लस में होते हैं, एक्स प्लस, वाई प्लस, जेड प्लस। एनसी मशीनों में स्लाइड की गति को इस नियम के द्वारा निर्धारित किया जाता है, तो एनसी मशीन जो है उसमें जो स्लाइड का नियम जो है उसको किस तरीके से जो है निर्धारित किया जाता है? तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा कि सी है, दाएं व बाएं दोनों हाथ के नियम से निर्धारित किया जाता है स्लाइड को। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो है M00 मतलब इसको दर्शाता है, तो M00 किसको दर्शाता है? तो हमारा जो प्रोग्राम स्टॉप को दर्शाता है हमारा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो है हमारा एनसी मशीन में टी इसको परिभाषित करता है, तो टी जो परिभाषित करता है वो परिभाषित करता है टूल को। पंच कार्ड का साइज क्या होता है? तो पंच कार्ड का साइज जो हमारा होता है वो होता है कि ऑप्शन सी 7 सही 3/8 इंटू 3 सही 1/4। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें कि सीधी काट के द्वारा इसकी कटाई नहीं की जा सकती है, जो सीधी काट है उसके द्वारा उसकी कटाई नहीं की जा सकती है, तो इसका आंसर हो जाएगा कि वृत्ताकार कटाई की जो है कटाई नहीं की जा सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पार्ट प्रोग्रामिंग में XYZ वर्ड्स जो है दर्शाते हैं, जो XYZ
वर्ड्स हैं हमारा, वो दर्शाते हैं कि औजार के जो है कोऑर्डिनेट्स को। चलिए फिर देखते हैं नेक्स्ट चैप्टर से, निकाय उपकरण से सारे जो है रिलेटेड एमसीक्यूज जो कि एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से है हमारे। चलिए पहला क्वेश्चन इसमें है कि मेटल फॉइल के लिए गेज गुणांक होता है, जो मेटल फॉइल है उसके लिए गेज गुणांक होता है 1। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि जो है डिटेक्टर को कहते हैं, तो जो हमारा डिटेक्टर है उसको हम क्या कहते हैं, डिटेक्टर को हम कहते हैं कि प्राइमरी ट्रांसड्यूसर कहते हैं डिटेक्टर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि थर्मोकपल पायरोमीटर के निर्माण में इस धातु का प्रयोग किया जाता है, तो जो कपल पायरोमीटर जो है उसमें प्रयोग करते हैं किस चीज़ का, आयरन का भी करते हैं, क्रोमियम का भी, प्लेटिनम का भी, और जो है मतलब इसका ऑप्शन हो जाएगा हमारा डी सही कि आयरन का भी, क्रोमियम का भी, प्लेटिनम का भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक्सियल पिस्टन मोटर की क्षमता होती है, तो एक्सियल पिस्टन मोटर की क्षमता होती है 2.5 किलोवाट। थोड़ा बहुत ओवरलैपिंग हो रही है क्योंकि वीडियो लंबा है ज़्यादा, तो इसलिए जो अगर थोड़ी बहुत गलतियां हो रही हैं तो उसको अवॉइड करके क्वेश्चन पे ही फोकस कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि थर्मिस्टर की प्रतिरोधकता होती है, तो थर्मिस्टर की प्रतिरोधकता होती है 100 ओम से लेके 4.5 लाख ओम तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पंच टेप की एक पंक्ति में चैनल होता है, तो पंच टेप की एक पंक्ति में चैनल होता है 10 चैनल होते हैं, तो 10 चैनल कहा जा रहा है, इसका आंसर होगा 12 चैनल जहाँ तक की है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि पंच कार्ड की आकृति होती है, तो पंच कार्ड की आकृति हो भारतीय पोस्ट कार्ड के समान। नेक्स्ट क्वेश्चन है पंच टेप की चौड़ाई होती है, जो हमारा पंच टेप होता है उसकी चौड़ाई होती है कितनी, 25.40 mm। फॉयल का प्रयोग किया जाता है, जो हमारा फॉयल होता है उसका प्रयोग करते हैं हम किस चीज़ के लिए, कि उन एनसी मशीनों में जिनमें ऑप्टिकल रीडर लगा होता है। एनसी मशीन में प्रयोग का उद्देश्य है, एनसी मशीनों के प्रयोग का उद्देश्य क्या है हमारा, कि जो है इन्वेंट्री में कमी, नॉन प्रोडक्टिव समय में कमी लाना, लीड समय में कमी लाना, तो इसका ऑप्शन सही हो जाएगा डी की सारी चीज़ों में जो है एनसी मशीनों का उद्देश्य यही है कि जो है इन्वेंट्री में कमी कर दे, लीड टाइम में, नॉन प्रोडक्टिविटी टाइम में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि जो है हमारा एनसी मशीन में इस प्रकार की चालन प्रणाली का उपयोग किया जाता है, तो एनसी मशीन में किस प्रकार की चालन प्रणाली का उपयोग करते हैं, पॉइंट और 2 पॉइंट, स्ट्रेट कट, कंट्यूरिंग, ये सारी जो है चीज़ों का हम प्रयोग करते हैं एनसी मशीनों की चालन ड्राइव यानी कि ड्राइव में जो है इसका प्रयोग करते हैं। एनसी मशीन में प्रोसेसर का मुख्य कार्य होता है, तो एनसी मशीन में जो हमारा प्रोसेसर का मेन कार्य क्या होता है कि सभी पार्ट के ऑपरेशन को नियंत्रित करना, सभी पार्ट के मध्य सामंजस्य स्थापित करना, क्रियाओं हेतु संकेत को प्रसारित करना, इसका आंसर हो जाएगा डी हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो अगर बात करें कि निम्न में से यह एनसी मशीन का पार्ट नहीं है, तो एनसी मशीन का पार्ट नहीं है, एनसी मशीन का पार्ट नहीं है, क्या नहीं है, तो एनसी मशीन का पार्ट हमारा नहीं है जो है वर्क पीस, एनसी मशीन का कोई पार्ट नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें निम्न में से यह एमसीयू का पार्ट नहीं है, एमसीयू मतलब मशीन कंट्रोल यूनिट का पार्ट नहीं है, तो मशीन कंट्रोल यूनिट का पार्ट नहीं है, ये आप बता सकते हैं, मशीन कंट्रोल यूनिट का पार्ट नहीं है हमारा पार्ट प्रोग्राम। नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करें कि सेंसर की रेंज कितनी होती है, सेंसर जो हमारा होता है उसकी रेंज होती है -30 डिग्री सेंटीग्रेड टू 80 डिग्री सेंटीग्रेड। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें निम्न सूत्र को पूर्ण कीजिए, निम्न जो सूत्र है हमारा उसको पूर्ण करना है, तो इसका फॉर्मूला dr/dt इज इक्वल टू हमारा हो जाएगा, इसका ऑप्शन हो जाएगा ओम इंटू सेंटीग्रेड, ऑप्शन नंबर बी। दूसरा क्वेश्चन है कि निम्न सूत्र को पूर्ण कीजिए, GF इज इक्वल टू पूरा करना है हमारा, तो इसका आंसर हो जाएगा ΔR/R, इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एरर क्या होता है, तो एरर क्या होता है आप लोग इसका जवाब दे सकते हैं, आपके पास अभी टाइम है। तो एरर होता है मेजर वैल्यू और ट्रू वैल्यू के रेशियो को कहते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से खुला नियंत्रण निकाय है, जो खुला नियंत्रण निकाय है हमारा लिंकेज है, फिल्टर भी है, एम्पलीफायर भी, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा डी। खुला नियंत्रण निकाय का मुख्य लाभ क्या है, तो जो हमारा खुला नियंत्रण है उसका मुख्य लाभ क्या है हमारा, कि मेंटेनेंस वर्क सरल हो जाता है, कंट्रोल यूनिट सस्ता रहता है, कंस्ट्रक्शन सरल रहती है, इसका आंसर डी हो जाएगा और सभी। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं कि वह युक्ति जिसकी सहायता से नॉन वैद्युत राशियों को वैद्युत राशियों में परिवर्तित किया जाता है, तो ऐसी राशि जो नॉन वैद्युत राशियों को जो है वैद्युत राशियों में परिवर्तित किया जाता है, तो ट्रांसड्यूसर ऐसा होता है। हमारा क्वेश्चन है नेक्स्ट, जिनका प्रयोग भौतिक राशियों के अधिग्रहण के लिए किया जाता है, तो जिनका प्रयोग करते हैं भौतिक राशियों के अधिग्रहण के लिए वो होता है हमारा सेकेंडरी ट्रांसड्यूसर। अब तक हम लोगों ने 82 क्वेश्चंस पढ़ चुके हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना मत भूलना। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं कि जिनका प्रयोग प्राथमिक ट्रांसड्यूसर से प्राप्त सिग्नलों को उपयोगी सिग्नलों में परिवर्तित करने के लिए किया जाता है, तो इसका प्रयोग करते हैं सेकेंडरी ट्रांसड्यूसर का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न से प्रेरक
प्रेरकत्वीय प्रकार का ट्रांसड्यूसर है। तो प्रेरकत्वीय जो है प्रकार का ट्रांसड्यूसर हमारा है लीनियर वेरिएबल डिफरेंशियल ट्रांसफॉर्मेशन, रेखीय परिवर्तनीय डिफरेंशियल ट्रांसफॉर्मर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा निम्न से प्रतिरोधी प्रकार का ट्रांसड्यूसर है। प्रतिरोधी प्रकार का ट्रांसड्यूसर स्ट्रेन एंड प्रेशर गेज। निम्न में से धारिता टाइप ट्रांसड्यूसर है, जो धारिता टाइप ट्रांसड्यूसर है वो है पैरा इलेक्ट्रिक गेज, परावैद्युत गेज। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न से वोल्टेज विभाजक टाइप ट्रांसड्यूसर है। तो वोल्टेज विभाजक टाइप जो है ट्रांसड्यूसर है हमारा पोटेंशियोमीटर सेंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा निम्न में से वोल्टेज उत्पादक टाइप ट्रांसड्यूसर है। तो वोल्टेज उत्पादक टाइप ट्रांसड्यूसर हमारा क्या है कि जो है ऑप्शन नंबर सी हमारा है रोटर मोटर टेकोमीटर। रोटर मोटर टेकोमीटर वोल्टेज उत्पादक टाइप ट्रांसड्यूसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, निम्न में तापमान मापने हेतु किया जाता है। तापमान मापने हेतु क्या किया जाता है कि बायोमेट्रिक एलिमेंट थर्मिस्टर का उपयोग करते हैं, सेमीकंडक्टर रिजेक्शन सेंसर का उपयोग करते हैं। इसका आंसर हो जाएगा डी, सारी चीज़ों का हम उपयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर तरफ बढ़ें, निम्न से प्रकाश सेंसर के रूप में प्रयोग किया जाता है। तो प्रकाश सेंसर के रूप में प्रयोग करते हैं फोटो डायोड का भी, फोटो ट्रांजिस्टर का भी, फोटो रेजिस्टर का भी, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा डी हमारा। इन सभी चीज़ों का हम प्रयोग करते हैं प्रकाश सेंसर के रूप में। चलिए फिर बढ़ते हैं हमारा नेक्स्ट चैप्टर नंबर 5 CNC मशीनों के में समस्याएं। तो जो CNC मशीन है उसमें समस्याएं, ऑप्शन नंबर 1 है कि CNC मशीनों में समस्याओं का मुख्य कारण होता है हमारा ओवरलोडिंग जो हमारे CNC मशीनों में समस्याओं का मेन कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है CNC मशीनों में विद्युत अंगों के कारण होने वाली समस्याओं का मुख्य कारण है। तो CNC मशीनों में जो विद्युत अंगों के कारण होने वाली मुख्य समस्या है लो वोल्टेज है, शॉर्ट सर्किट भी है, सर्वो ड्राइव का असफल हो जाना। ऑल ऑफ द अबव हमारा आंसर सही हो जाएगा। ये सारी चीज़ों की वजह से समस्याएं होती है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि CNC मशीन को टूल अवधि में जो है वृद्धि करने हेतु क्या करते हैं, मशीन का रूटीन अनुश्चरण किया जाना चाहिए। मशीन का रूटीन अनुश्चरण किया जाना, ऑप्शन ए हमारा सही है। CNC मशीन के लिए यांत्रिक पार्ट्स की टूट फूट को कम करने हेतु क्या करते हैं, पार्ट्स का लगातार स्नेहन किया जाना चाहिए। हम लोग जो है लुब्रिकेशन करते रहेंगे तो जिससे कि हमारा पार्ट्स रहेगा जो है मेंटेन ही रहेगा, ज़्यादा ख़राब होने की संभावना उसकी कम रहेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें कि यदि CNC मशीन लंबे समय से उपयोग में नहीं लाई जा रही है, तो CNC मशीन अगर लंबे समय से उपयोग में नहीं जा रही है तो उसका जो है क्या करेंगे, उसको कुछ समय तक बिना कारखंड के ही खाली चलाना चाहिए। अगर जैसे मान लीजिए अगर आप अगर दौड़ नहीं रहे हैं तो आप एक बार में दौड़ेंगे तो आप थक जाएंगे। तो इसलिए कि आप पहले धीरे धीरे थोड़ा सफ़र तय करेंगे, तभी आप जो है अपनी स्पीड पर पहले की तरह पहुंच सकेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें कि CNC मशीनों में स्नेहन करने से, तो CNC मशीनों में स्नेहन करने से क्या होता है, मशीनों की कार्य क्षमता बढ़ जाती है। तो CNC मशीनों में स्नेहन करने से क्या हो जाता है, मशीनों की कार्य क्षमता बढ़ जाती है एवं मशीनों की दक्षता घट जाती है। तो इसका और थर्ड ऑप्शन है विभिन्न अंगों में टूट फूट में कमी हो जाती है। डी हमारा ऑप्शन है, ए व सी दोनों। तो मशीनों की कार्य क्षमता बढ़ जाती है, विभिन्न अंगों में टूट फूट में कमी आ जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, CNC मशीनों में इसका प्रयोग स्वतः दोष निवारण हेतु किया जाता है। तो स्वतः दोष हेतु निवारण के लिए किया जाता है हमारा कि स्वतः ज्ञान युक्त निवारण विधि, स्वतः निवारण क्रिया विधि, प्रोग्राम टेस्टिंग विधि। आंसर है हमारा उपरोक्त सभी। तो उपरोक्त सभी हमारा आंसर है। CNC मशीनों में इनका प्रयोग दोष निवारण हेतु करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें कि CNC मशीनों को स्वतः ज्ञानयुक्त निवारण विधि के अंतर्गत दोषों का निवारण किया जाता है। तो स्मेलिंग डायग्नोसिस मेथड, टचिंग डायग्नोसिस मेथड, विजुअल डायग्नोसिस मेथड। ऑप्शन हमारा डी सही हो जाएगा। ऑल ऑफ द अबव CNC मशीनों में स्वतः ज्ञानयुक्त निवारण विधि में प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें कि CNC मशीनों में PLC निवारण टूल, CNC मशीन में जो PLC निवारण टूल होता है हमारा, मशीन के विद्युत पार्ट्स के दोषों का पता लगाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है CNC मशीन में प्रोग्राम की जांच करने के लिए इसका ऑप्शन है PLC निवारण टूल का प्रयोग किया जाता है, विद्युत प्रचालन समानता टूल का प्रयोग किया जाता है, प्रोग्राम टेस्टिंग टूल का प्रयोग किया जाता है। उपरोक्त में से कोई नहीं। तो हमारा इसका आंसर हो जाएगा प्रोग्राम टेस्टिंग टूल का प्रयोग किया जाता है CNC मशीन में प्रोग्राम की जांच करने के लिए। तो यहाँ पर हमारे 100 क्वेश्चन पूरे होते हुए चलते हैं आगे, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, नेक्स्ट चैप्टर पे। हमारा नेक्स्ट चैप्टर है कि ऑटोमेशन एवं CNC मशीन। तो इसका जो है पहला क्वेश्चन है कि रोबोट की स्वतंत्र संख्याएं होती हैं, यानी कि डिग्री ऑफ फ्रीडम कितनी होती है, 6 होती है। 3 ट्रांसलेशन होती है, 3 हमारी जो है रोटेटिंग होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, परफॉर्मेंस इंडेक्स को इस प्रकार दर्शाया जाता है। तो परफॉर्मेंस इंडेक्स है वो दर्शाया जाता है MMR/TWR। थर्ड क्वेश्चन है हमारा, NC मशीन में प्रयुक्त टेप रीडर है। NC मशीन में जो प्रयुक्त टेप रीडर होता है हमारा एन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इक्विपमेंट होता है।
कंप्यूटर एडेड डिज़ाइन का घटक है, तो कंप्यूटर एडेड डिज़ाइन का घटक है डिज़ाइनर एंड आईसीजी, ए एंड बी ऑप्शन सही हो जाएगा हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सीएनसी भाषा में प्रयोग किया जाने वाली लैंग्वेज है, तो सीएनसी भाषा में प्रयोग की जाने वाली लैंग्वेज हमारी क्या है, एपीटी लैंग्वेज। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, निम्न में से मशीन सेंटर का मुख्य भाग होता है, तो मशीन सेंटर का मुख्य भाग होता है पैलेट पुल्स, ऑटोमेटिक टूल चेंजर्स, मॉनिटरिंग यूनिट ऑफ मशीन टूल्स, डी ऑप्शन ऑल ऑफ द अबव। हमारी सारी चीज़ें मशीन सेंटर का मेन भाग होती हैं। क्वेश्चन नंबर 7 यानी कि 107, एनसी मशीन में फीडबैक नियंत्रण के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन है एनालाइज़र, सेंसर, प्रवर्तक, उपरोक्त सभी। तो सीएनसी मशीनों में प्रयोग करते हैं एनालाइज़र का भी, सेंसर का भी, एम्पलीफायर का भी, इसलिए आंसर डी सही हो जाएगा हमारा। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। कारखंड को विभिन्न कार्य स्टेशनों पर प्रेषित करने हेतु तो चार नियम होते हैं जो है हमारे कारखंड को विभिन्न कार्य स्टेशनों पर प्रेषित करने हेतु हमारे पास होते हैं CALB का प्रयोग किया जाता है, CALB का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रोबोट के मुख्य नियम है, तो रोबोट के मुख्य नियम कितने हैं, 2 रूल्स हमारे रोबोट के हैं। निम्न में से रोबोट का जनक किसे कहा जाता है, जो रोबोट का जनक होता है इसेक एसिमो हमारा जो है रोबोट के जनक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें कि कैड के प्रयोग का मुख्य लाभ है, तो उत्पादन दर में वृद्धि होती है, डिजाइन में परिवर्तन करना सरल रहता है, डिजाइन स्वच्छ एवं सुंदर बनता है। इसका आंसर हो जाएगा डी। ये सारी चीज़ें कैड के अंदर मेन लाभ इनका होती हैं, कैड लाभ। कैम के अंतर्गत क्या होता है, कैम यानी कि कंप्यूटर एडेड मैन्युफैक्चरिंग, तो इसका ऑप्शन है हमारा प्रोडक्शन में प्लानिंग होती है, प्रोडक्शन कंट्रोल, डिज़ाइन, प्रिपरेशन ऑफ प्रोडक्ट, डी, ए एंड बी। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा डी, ए एंड बी, प्रोडक्शन प्लानिंग एंड प्रोडक्शन कंट्रोल। नेक्स्ट क्वेश्चन है कैड के प्रयोग का उद्देश्य है, तो कैड के प्रयोग का उद्देश्य क्या है हमारा, उपरोक्त सभी यानी कि डिज़ाइन की गुणवत्ता में वृद्धि करना, डिज़ाइन के आंकड़ों में आवश्यक सुधार करना, डिज़ाइन के आंकड़ों को सुरक्षित रखना। ठीक है, हमारा जो है नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, यह नम्य उत्पादन निकाय का आवश्यक अवयव है। नम्य उत्पादन निकाय का अवयव है, तो नम्य उत्पादन निकाय का फ्लेक्सिबल यानी कि फ्लेक्सिबल प्रोडक्शन सिस्टम का जो है अवयव है वो है हमारा ऑटोमेटिक मशीन टूल, ऑटोमेटिक मटेरियल होल्डिंग सिस्टम, कंप्यूटर कंट्रोल सिस्टम, ऑल ऑफ द अबव। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें कि निम्न में से स्वचालित निकाय है, जो स्वचालित निकाय है वो है हमारा ऑटोमेटिक मशीन टूल, ऑटोमेटिक ट्रांसफर लाइन, इंडस्ट्रियल रोबोट एंड ऑल ऑफ द अबव। हमारा आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ द अबव। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि उद्योग में स्वचालन का मुख्य लाभ है, तो उद्योग में स्वचालन का जो मुख्य लाभ हमारा है बेटरमेंट इन प्रोडक्ट क्वालिटी यानी कि उत्पादकता की गुणवत्ता में सुधार, रोजगार में सुधार, रिजेक्शन में कमी। इसका आंसर डी हमारा सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि FMS का मुख्य लाभ होता है यानी कि फ्लेक्सिबल मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम में लाभ होता है, तो इसका लाभ होता है कि इन्वेंट्री में कमी आती है, मानव श्रम में कमी आती है और उत्पादक की अच्छी गुणवत्ता प्राप्त होती है। इसका आंसर हो जाएगा हमारा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में असेंबली प्रक्रिया का सही क्रम है, तो असेंबली प्रक्रिया का सही क्रम क्या है हमारा, फोटो ड्राइव सेल। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करना मत भूलना। ठीक है, और हमने इस वीडियो में लगभग 119 प्लस क्वेश्चन देखे हैं। आप लोगों से जो है एक बार रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को पूरा ज़रूर से ज़रूर देखें, जिससे कि एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से आपके 30 से 35 क्वेश्चन जो है एग्ज़ाम में इसमें से आ जाएं। ठीक है, मैं होप करता हूं कि आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करना मत भूलना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।